السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، محترم بزرگوار اور بھائیو، مسلسل کئی جمعوں سے دعوت و تبلیغ کے مختلف پہلوؤں سے آپ کے سامنے کچھ گزارشات عرض کی جاتی رہیں، پھر ماشاءاللہ اجتماع بھی ہوا اور اجتماع بہت کامیاب ہوا، اور بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ مصلیوں میں سے بڑی تعداد اس میں شریک رہی. جیسے گزارش کی گئی تھی کہ اس اجتماع کے موقع پر ہم خود شریک ہوں، اس سے فائدہ اٹھائیں، تو دیکھنے میں آئی یہ بات کہ کافی ساتھی موجود رہے، پہلے بھی رہتے تھے لیکن اس مرتبہ کچھ زیادہ نظر آئے. بہت سی جماعتیں نکلیں، جماعتیں ملک کے مختلف علاقوں میں کام کرنے کے لیے گئیں. جن حضرات نے بھی اس میں جس طرح سے ساتھ دیا، خدمت کی، اس پورے ثواب میں وہ برابر کے شریک ہوتے ہیں. یہ عجیب اللہ کا نظام ہے کہ دین کی محنت جب اجتماعیت کے ساتھ ہوتی ہے تو محنت کے ثمرے میں، دیکھ لو کس کا فون ہے، محنت کے ثمرے میں سب کو حصہ ہوتا ہے اور سب کو کریڈٹ ملتا ہے، اور یہ محض اللہ پاک کی مہربانی ہے. جب کوئی بڑا کام دین کا ہو اجتماعی، اس میں آپ کا جتنا بھی شیئر پڑ جائے گا ثواب میں پورا آپ کو ملے گا. وجہ اس کی یہ ہے کہ جو دینے والا ہے وہ لامحدود خزانوں والا ہے، تو آپ کی شرکت کی بیس پر اور آپ کے شیئر کی بیس پر آپ کو نہیں دیتا، بلکہ آپ کی نیت کی بیس پر آپ کو دیتا ہے. دین کے معاملے میں، دین کے بزنس میں اور دنیا کے بزنس میں فرق یہ ہے کہ آپ کا شیئر اتنا ہے جتنا آپ نے اپنا حصہ ڈالا. چونکہ وہ کمپنی میں ہوتا ہی تقسیم کا طریقہ یہ ہے کہ بھائی اتنے پیسے ہیں اس میں سب کو بانٹنے ہیں، لیکن اللہ رب العزت کے معاملے میں یہ ہے کہ وہاں حد ہی نہیں ہے، کوئی لمٹ ہی نہیں ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ لَأُنَّ أَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ وَجِنَّكُمْ وَإِنسَكُمْ وَحَيَّكُمْ وَمَيِّتَكُمْ، تمہارے پہلے تمہارے آخر، آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک، تمہارے انسان اور تمہارے جن، تمہارے زندے اور تمہارے مردے اگر کسی میدان میں کھڑے ہو جائیں، جو مر گئے وہ سارے اٹھ کے، جو زندہ ہیں وہ، جو قیامت تک آئیں گے وہ، جو پہلے آ چکے ہیں وہ، جو انسان ہیں وہ، جو جنات ہیں وہ، اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے آرزو کے مطابق سوال کریں. امنیہ کا لفظ ہے، امنیہ آرزو کو کہتے ہیں. ایک ہوتی ہے ضرورت اور نیڈ، اور ایک ہوتی ہے تمنا اور آرزو. اگر آپ کو پتا چلے کہ میں تمنا کروں تو مجھے پوری بادشاہت مل جائے گی حق تقلیم کی، تو کیوں نہیں کریں گے ہم؟ وہ تو ہم کرتے اس لیے نہیں کہ اپنا آٹے دال کا بھاؤ معلوم ہوتا ہے، اپنی اوقات معلوم ہوتی ہے، اس لیے کبھی تمنا نہیں کرتے کہ ہمیں یہ ملک ملے وہ ملک ملے. لیکن جس کے پاس ہے اس کے پاس سب کچھ ہے. تو حدیث شریف میں یہ ہے کہ اگر وہ اپنی آرزو کے مطابق مانگے، سارے انسان، سارے جن، زندے مردے، پہلے بعد کے سب، اور اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کو اس کی مرضی اور آرزو کے مطابق دے دیں، اللہ تبارک و تعالی اس کے ہر ایک کو اس کی آرزو کے مطابق دے دیں، تو اللہ کے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں آتی جتنی سمندر سے ایک قطرے کو نکالنے میں کمی آتی، اتنی بھی کمی نہیں آتی. ایسے ہی معاملہ ہے اللہ پاک کا.
वो वसी खुद भाई साहब का भतीजा, उसका भी इंतकाल हो गया, उसका भी नाम लिखा के देखो आया है। नहीं ये नहीं होता, यही है डिस्प्लेन में जो रहते हमारे दोस्त है ना वसी खुदवाई मुसल्ली है, उनका जो भतीजा डिस्प्लेन के जो खुदवाई साहब है उनके बेटे का भी इंतकाल हो गया, जवान साल बेटा, अल्लाह ताला मगफिरत फरमाया वहां। मेरे दोस्तों अल्लाह पाक के खजाने में चूंकि कमी नहीं आती, इसलिए जब उनकी तरफ से देने का निजाम होता है तो फिर आदमी की आदमी के खर्च की मकदार पर नहीं दिया जाता, आदमी के खर्च की नीयत पर और उसके जज्बे पर दे दिया जाता है। पूरा इज्तिमात हों, मस्जिद बने, इदारे चल रहे हों, मदरसे चल रहे हों, जरूरतमंदों की जरूरतें सामने आए और मुसलमानों का जो इज्तिमाई काम है वो अगर आदमी उसमें हिस्सा ले ले अपनी हिम्मत की बकदर तो अल्लाह तबारक व तआला उसका पूरा खैर उसको दे देगा। और ये निजाम है अल्लाह का कि आलिम नहीं है आदमी, आलिम का पूरा सवाब ले ले, मालदार नहीं है आदमी, मालदार का पूरा सवाब ले ले, माल लगाया इल्म को परवान चढ़ा दिया, इल्म की सारी एक्टिविटीज माल वाले के हिस्से में भी आ रही है। किसी ने माल लगाया उसने अपने अपने इल्म के अहले इल्म से उसमें रहबरी हासिल की, उसने रहबरी दे दी कि ये तरीका जायज है ये तरीका नाजायज है, जितना कमाएगा उसके सवाब में ये शरीक हो जाएगा। अजीब अल्लाह पाक का निजाम है। और ये इसलिए है मेरे दोस्तों कि अल्लाह तबारक व तआला बंदों पर अपनी सखावत और बंदों पर अपना जूद और करम दिखाना चाहते हैं। मौलाना रूम रहमतुल्लाह ने लिखा है कि हत्ताला की जुबान में उसको बताते हुए कि मैंने मखलूक से सौदा करने के लिए मखलूक को पैदा नहीं किया है, मन न करदम खलकता सौदे कुन, मैंने मखलूक को उनसे कोई सौदा करने के लिए नहीं पैदा किया है। उनको हम कोई चीज बनाते हैं, प्रोडक्ट हम अपनी कंपनी बनाते हैं, उसमें प्रोडक्शन निकाल बहुत सी चीजें निकालते हैं, हम सौदा करते हैं उससे, पैसा बनाते हैं उससे, कारोबार चलाते हैं उससे, अपना जरूरतें पूरी करते हैं। अल्लाह ने इस मखलूक को जो पैदा फरमाया है वो कोई सौदा करने के लिए नहीं पैदा फरमाया, मैंने तो सिर्फ जूदे को नम सखावत करने के लिए और एहसान करने के लिए पैदा किया हुआ है। अल्लाह पाक का ये निजाम ऐसा है, इसी वजह से कहते हैं खालिकुन बिला हाजत, वो पैदा करने वाले हैं बगैर जरूरत की, कि उनको कोई हाजत थी इसलिए पैदा किया, वैसी बात नहीं है। अब मेरे दोस्तों ये जितनी ऐसी मेहनतें हैं और जितनी ऐसी कोशिशें हैं जिसमें हिस्सा लेने की तरगीब दी जाती है, इन सब का एक मकसूद है और वो मकसूद ये है कि हम सब का दिल अल्लाह तबारक व तआला की याद के साथ कायम हो जाए। हर इंसान का जो दिल है वो अल्लाह ने स्पेशल अपने लिए बनाया है, अपने लिए से मुराद अपनी याद के लिए, अपनी मोहब्बत के लिए, अपनी अकीदत के लिए, अपनी मारिफत के लिए, अपनी बंदगी के लिए। हर इंसान का दिल, चाहे जाहिल हो, आलिम हो, फकीर हो, गरीब हो, अमीर हो, पढ़ा लिखा हो, बेपढ़ा लिखा हो, दुनियादार हो, बेदुनियादार हो, एक अजीब दिमाग में कॉन्सेप्ट शैतान डाल देता है कि हम तो दुनिया के कुत्ते हैं, हम तो दुनियादार हैं, ये अल्लाह वालों का काम है, पता नहीं कहां से हमने निकाल लिया हुआ है। कोई मुसलमान भी दुनिया का कुत्ता नहीं हो सकता, मुसलमान हो तो फिर वो दुनिया का रहता ही नहीं फिर। और जो दुनिया की मशगूलियत मुसलमान की होती है वो खालिस दीनी होती है, उसमें एक ही काम होना पड़ता है, वो ये है कि वो महबूब के मंशे के मुआफिक हो। बस किसी से आपको मोहब्बत है, आप उसके पास में बैठे हुए हैं, वो आपसे खुश है, आप उससे खुश हैं, बहुत मजेदार जिंदगी गुजर रही है, बड़ा अच्छा टाइम उसके साथ आपका पास हो रहा है, उसने कहा कि बाजार से आम ले आओ। अब जो आम लेने के लिए आप चले तो आप अपने महबूब से दूर हैं या नजदीक हैं? महबूब के कहने की वजह से गए ना आप। उलमा ने लिखा है कि महबूब के पास आप बैठे रहे उससे ज्यादा आप महबूब से करीब हैं। क्यों? यहां बैठे हैं तो ये पॉसिबल है कि किसी वजह से उसकी नाराजगी हो जाए। जब आप आम लेने के लिए गए हुए हैं तो जितनी देर आम लेने में आप लगाएंगे जाके आने तक, उतनी देर तक तो उसका राजी रहना यकीनी है कि उसी के काम से गए हैं आप, और अगर नहीं जाएंगे तो नाराज हो जाएगा। यहां बैठ गए और नहीं गए तो मैं तो तुम्हारी जुदाई गवारा नहीं कर सकता, तो वो असल जुदा हो गया।
जिसने ये कहा वो असल क्या हो गया, जुदा हो गया कि महबूब की रजा उसने की परवाह नहीं की। असल कुर्ब नजदीकी जो होती है वो तो पसंद की होती है, असल नजदीकी जो होती है वो तो खुशी की होती है। तो आप जिक्र करते बैठे हुए हैं, अल्लाह ने फरमाया कि अपने बच्चों को पालने के लिए जाओ डाउनटाउन जाके नौकरी करो, तो या आपका जिक्र करना ये बड़ा जिक्र है या डाउनटाउन जाके नौकरी करना ये बड़ा जिक्र है? नौकरी करना बड़ा जिक्र है, सिर्फ एक ही बात है उसके हुक्म से जाना है। उसके हुक्म का मतलब यह है कि जाने में आने में काम करने में कोई ऐसी नाजायज बात ना हो, वही हो जो वो पसंद करते हैं, वो भी बात। उन्होंने कहा मां बाप की खिदमत करो, बच्चों की परवरिश करो, बीवी के साथ उठो बैठो, रहो उसके साथ, उसको खाना खिलाओ, उस पर खर्च करो, ये सब भी जिक्र ही होता है। मगर उसमें एक फर्क ये होता है कि पहले जो है वो मरकजी जो कल्ब होता है, एक होता है कल्ब का, जैसे घड़ी के अंदर दो सुइयां होती हैं, बल्कि तीन होती हैं, एक सेकंड वाली होती है, तो सेकंड वाले का काम घूमते रहना होता है, और उससे जरा बड़ी वाली वो मिनटों को बताती है, उससे जरा छोटी वाली वो घंटों को बताती है, और वो सब तीनों के तीनों एक मरकज के ऊपर घूम रहे होते हैं। वो मरकज नहीं घूमता, उसके ऊपर ये सुइयां घूमती रहती हैं। तो वो जो मरकज ही है कल्ब का, जो मरकज होता है उस वो अल्लाह के ताल्लुक के जमने का नाम होता है, और बगैर उसके दिल कभी भी सुकून में नहीं आ सकता। वजह उसकी यह है कि हर चीज सुकून में उस वक्त आएगी जब वो अपने मरकज पे जुड़ेगी। आप एक ढेला ऊपर फेंकें, पत्थर ऊपर फेंकें, वो नीचे की तरफ आने को रहेगा। वो हरकत काहे को करना चाह रहा, उसमें बेचैनी काहे की है, वो अपने मरकज पे जाना चाह रहा है। और अगर किसी दीवार की वजह से, दरख्त की वजह से, किसी वजह से वो रुक भी गया तो भी अब उसमें बेचैनी है, जैसे वो रुकावट हटी फिर जमीन पे दौड़ा उसे। तो जैसे हर चीज अपने मरकज की तरफ मुतवज्जो होकर सुकून पाती है, ऐसे ही दिल का मरकज अल्लाह रब्बुल इज्जत है। हर इंसान के पास जो दिल है उसका मरकज अल्लाह ही है। इसका हकीकी मरकज ना बीवी है, ना बच्चे हैं, ना माल है, ना दौलत है, ना फर्नीचर है, ना उमदा मकान है, ना उमदा सवारियां हैं, ना अच्छे खाने हैं। दिल का ये मरकज नहीं है। वजह उसकी है कि दिल इस जमीन से बना हुआ ही नहीं है। असल में ये चीजें जमीन से रिलेटेड है, अनासिर अरबा से रिलेटेड है, आग पानी मिट्टी हवा से बने हुए हैं। आग पानी मिट्टी हवा से हमारी फिजिकल बॉडी बनी हुई है, हमारा दिल बना हुआ नहीं है उससे। इससे वो इसका ताल्लुक नहीं है सुकून पाने का। अब हमारा हम हकीकत नाशनासी की वजह से सोचते हैं कि ये सब चीजें अगर हम इकट्ठी कर लें और जमा कर लें हमको सुकून मिल जाएगा, तो बेसुकूनी बढ़ जाती है। सुकून नहीं मिलता, बेसुकूनी बढ़ जाती है। सुकून की हकीकत है उसका मरकज से जुड़ना। और दिल का मतलब, दिल आसमानी चीज है, दिल रूहानी चीज है, दिल आसमानी चीज है। अल्लाह का वो फैज खास है, अल्लाह के पास से आई हुई चीज है, वो तो अल्लाह से ही जुड़कर सही हो सकती है। कितनी भी इसकी हवस और तमन्ना पूरी करें कभी दिल खुश नहीं होगा। इसी वजह से अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीन आमनू व तत्मईन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह, जो ईमान वाले हैं और मुतमईन होते हैं उनके दिल अल्लाह के जिक्र से। फिर उसके बाद फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल कुलूब, सुन लो इस बात को कि अल्लाह के जिक्र से ही दिलों को इत्मीनान होता है। अला जो है ना वो किसी खास बात को बताने के वास्ते होता है, अरबी में काशन जैसे लिखा हुआ होता है, वार्निंग जैसे लिखा हुआ होता है, तो ये अला अरबी में वैसा होता है। और बिज़िक्रिल्लाह में जो जार मजरूर पहले आया है वो ही को बताने के लिए होता है, हश्र करने के लिए होता है, ये सामान फला स्टोर पर ही मिलता है। आप कहेंगे ये सामान कहां मिलता है? भाई ये दवा अपने आप जाओ दीवान पे चले जाओ, आपको किसी भी दुकान में मिल जाएगा। कोई खास चीज है? आपने कहा कि नहीं, ये पूरे बाजार में कहीं नहीं मिलेगी, ये तो फला साहब की दुकान पर ही मिलेगी। इसके अलावा आप पूरे शिकागो में ढूंढ डालिए, आपको ये चीज नहीं मिलेगी। जब ये बोलना चाहते हैं आप तो हमारे उर्दू में जो है ना वो ही लगाते हैं, अंग्रेजी में शायद आप लोग ओनली लगाते हैं। ऐसे अरबी में ग्रामर के एतबार से वो ये है कि जो मुताल्लिक वाली चीज होती है उसको पहले कर देते हैं। उसका मतलब ये होता है कि अल्लाह के जिक्र से ही, यानी जिक्र के अलावा किसी और चीज से आप सुकून पा ही नहीं सकते।
और ये कुरान पाक है ये, और ये अल्लाह का इल्म है ये, इसमें हेरा फेरी नहीं होती, इसमें गलती नहीं हो सकती। ये लिख तो दिया लेकिन हो सकता है गलत हो, अल्लाह के इल्म में गलती नहीं हो सकती, वो कतई इल्म है, वो यकीनी इल्म है। मगर जिक्र की तफसीलात हैं, एक है अल्लाह तबारक व तआला का ध्यान, और एक है उसका अपने मुंह से याद करना, और एक है उसके मंशे के मुताबिक काम में लग जाना, तीनों को शामिल है वो। तो यूं कहते हैं कि दिल में अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत और उनकी याद को जमा लिया जाए, कसरत से जिक्र करना, नेक लोगों की सोहबत में रहना, कुरान पाक की तिलावत करना, नवाफिल की कसरत करना, तस्बीहात की कसरत करना, इस्तिग़फ़ार की कसरत करना, दुरूद शरीफ की कसरत करना, चलते फिरते उठते बैठते कोई लिमिट नहीं है अल्लाह पाक को कसरत से याद करने की। याद करते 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 दिल में अजमत के साथ में उनको बिठा लेना, एक होता है दिल में याद हो जाना, और एक होता है दिल में अजमत के साथ में याद हो जाना, और एक होता है वर्ड का याद होना। तीसरा कलमा आपको याद है? हाँ याद है। चौथा कलमा याद है? जी हाँ याद है। दुरूद शरीफ याद है? जी हाँ याद है। एक होता है याद होना और एक होता है याद रहना, और याद रहना एक होता है याद करने पर याद रहना, और एक होता है बगैर याद किए के याद रहना। याद आप कर नहीं रहे मगर ध्यान आपका लग जाता है। याद रहने वाली कैफियत जो बगैर याद किए के होती है वो चाहिए अल्लाह के साथ, ताकि हर वक्त आदमी अल्लाह तबारक व तआला के ध्यान में लगा हुआ रहे, सुन रहा हो, बोल रहा हो, खा रहा हो, पी रहा हो, नमाज पढ़ रहा हो, जिक्र कर रहा हो, तिलावत कर रहा हो, जाप को जा रहा हो, जाप से आ रहा हो, जाप पर हो, एक ध्यान उसको बन जाए अल्लाह तबारक व तआला का। ये होता है हकीकत जिक्र। हमें से हर एक को ये चाहिए मेरे दोस्त, और इसकी मुख्तलिफ तदबीरें हैं, ये जमातों में भेजने की जो कोशिशें हैं वो भी इसीलिए होती है असल में, और अल्लाह की सोहबत में बैठने को जो कहा जाता है वो भी इसीलिए होता है, और मस्जिदों में टाइम देने को जो कहा जाता है वो भी इसीलिए होता है। मस्जिद में वक्त गुजारने की आदत बनाओ, मुसलमान को इसकी आदत नहीं रही, ये काम है जी का। बजाय देखने में कि क्यों आए, क्या काम है, नमाज का तो वक्त है ही नहीं। अरे भाई मुसलमान वो होता है जिसका दिल मस्जिद में लगता है, आपका दिल तो लग ही नहीं रहा, आप तो भागने के चक्कर में हर वक्त। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मस्जिद ईमान वाले के लिए ऐसी है जैसे मछली के लिए पानी, तसल्ली आ जाती है, सुकून आ जाता है, मैं अल्लाह के घर में हूं। और मस्जिद मुनाफिक के लिए ऐसी है, मुनाफिक के लिए जैसे मछली को पानी से निकाल के किसी जगह रख दिया गया, कब भागू कब भागू कब भागू कब भागू। हमारे पास ये है कि सुन्नतों का टाइम नहीं है, हमारे पास ये है कि पहले आ जाने का टाइम नहीं है, हमारे पास ये है कि सुकून से बैठने का टाइम नहीं होता। भाई मस्जिद अल्लाह का घर है, अल्लाह के पास आके बैठो, अल्लाह के घर में बैठो, फरिश्तों के माहौल में बैठो। मस्जिद में रहोगे कोई पिक्चर नहीं देखोगे, कोई मूवी नहीं देखोगे, मस्जिद में रहोगे कोई और दूसरे धंधे नहीं कर सकते, मस्जिद में तो यही आपको नजर आएगा कि ये मस्जिद है, यहाँ पे कुरान पाक रखा हुआ है, दीनी किताबें रखी हुई है, तालीम के हलके हो रहे हैं, जिक्र के हलके हो रहे हैं, इज्तिमाई काम हो रहा है, दावत हो रही, बयान हो रहा, यही करना पड़ेगा आपको जो अल्लाह तबारक व तआला के पसंदीदा काम है। मस्जिद में रहने की आदत डाला, ढाई घंटों की जो तरतीब है तबलीग के काम में, तबलीग का काम भी मकसूद है, उसके पीछे एक बात यह भी है कि मुसलमान को मस्जिद में रहने की आदत पड़े जरा सा। नमाजों के अलावा, फर्ज नमाजों के अलावा भी मस्जिद आने जाने की आदत पड़े उसको, तहज्जुद के लिए मस्जिद आने की आदत पड़े उसको, नवाफिल के लिए मस्जिद आने की आदत। अगर से ये नवाफिल जो है वो घर में पढ़ना ज्यादा अफजल है, मगर ये जब है जब मस्जिद में रहने की आदत बगैर नवाफिल के हो, आदत होनी चाहिए इस बात की। ये सारा इसलिए है कि हम सबको अल्लाह तबारक व तआला की याद और अल्लाह का ध्यान कायम हो जाए, और उसके बगैर मेरे दोस्तों हम कामयाब नहीं हो सकते और हमें सुकून नहीं मिल सकता। हमारी कामयाबी और हमारा सुकून और तसल्ली और राहत, स्ट्रेस फ्री होना, टेंशन फ्री होना, ये अल्लाह ताला की याद पर मौकूफ है, क्योंकि हम ये अल्लाह को याद कम करते हैं, और यहां जो जाप वगैरह हम करते हैं उसमें अल्लाह की नाफरमानी ज्यादा है, अल्लाह के मंशे के मुआफिक नहीं है, उसमें कुछ ना कुछ गलती गड़बड़ हमसे होती रहती है, इसलिए दिल जो है वो अपने मरकज से हट जाता है, और जितना हटता है उतना बेचैन होता है। जैसे पत्थर को आप जमीन से जितना हटाएंगे उतना ज्यादा उसके अंदर उसकी कशिश शक्ल खींचेगी उसको, और वो बेचैन होगा जमीन की तरफ जाने के बाद।
यानी साहब इसमें परेशानी बहुत है, यहाँ पे टेंशन बहुत है, हर कोई टेंशन में है, इसका मतलब हर कोई गफलत में है यहाँ पे। दूसरा मतलब ये है इसका, हर एक को यहाँ पे स्ट्रेस है, इसका मतलब हर एक अल्लाह ताला से दूर है। यहाँ पे जो जितना टेंशन में है वो उतना अल्लाह से दूर है। वजह उसकी ये है कि अल्लाह तबारक व तआला से जब मोहब्बत और ताल्लुक बन जाता है तो मुआफिक हालात और नामुआफिक हालात दोनों में वो अल्लाह तबारक व तआला से खुश हो जाता है। कब तो बस दोनों में अल्लाह से खुश हो जाता है, मुआफिक नामुआफिक में अल्लाह से खुश हो जाता है। बस वो यूं कहता है कि बस मैं आपकी मर्जी के ऊपर हूं, आप अगर चाहें तो मुझे खुश रखें, आप अगर चाहें तो मुझे तकलीफ में रखें, मर्जी है आपकी। अगर तकलीफ में रखना आपको पसंद है तो मुझे तकलीफ में रहना ही पसंद है, राहत में रखना आपको पसंद है तो मुझे राहत में रहना ही पसंद है। दोनों पसंद जैसे अल्लाह की पसंदीदा चीज हो जाती है कि अल्लाह ने किसी चीज की वजह से पसंद किया मेरे लिए, लिहाजा मेरे लिए भी यही पसंद है। घर में रहना पसंद है और दवाखाने में शरीक कर दिया तो दवाखाने में रहना पसंद है। छोटा बच्चा है उसे कहेंगे दवाखाने में रहोगे या घर में, कहता है कि अगर डैडी आप बोलते हैं दवाखाने में रहने को तो मैं रहूंगा, क्योंकि उसको पता है कि डैडी जो है वो मुझे ज्यादा पसंद करते हैं, उन्हें पता है कि मेरा घर में रहना ज्यादा ठीक है या दवाखाने में रहना ज्यादा ठीक है। तो जैसे एक बच्चा अपने माँ बाप पर ट्रस्ट करके अपनी मर्जी को नामर्जी को उनके ऊपर कर देता है, ऐसे बंदे मोमिन अल्लाह पर एतमाद करके अपनी नामर्जी अमर्जी और नामर्जी को उन पर छोड़ देता है, फिर उसके बाद में मेरे दोस्तों उसके दिल के अंदर सुकून आ जाता है। यही वजह है कि सुकून का ताल्लुक न तो सामान की कसरत से है न किल्लत से, सुकून का ताल्लुक न अमारत से न गुरबत से। गरीब से गरीब इंतहाई सुकून में हो सकता है, अमीर से अमीर भी इंतहाई सुकून में हो सकता है। यह भी नहीं कि अगर कोई अमीर है तो बेसुकून ही हो, कोई जरूरी नहीं है। हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम इतने बड़े पैगम्बर, पैगम्बर से ज्यादा सुकून वाला दिल और पैगम्बर से ज्यादा अल्लाह से ताल्लुक किसी को नहीं होता है। उसके साथ साथ क्या था, बादशाहत ऐसी, रब्बी हबली मुल्क ला यंबगी लिअहद मिन बादी इन्नका अंतल वहाब। ए अल्लाह आप तो वहाब हैं, एक ऐसी बादशाहत दे दीजिए कि किसी के लिए वैसी बादशाहत मुनासिब न हो, ऐसी दे दीजिए मुझे। फसखरना लहु रीह तजरी बिअम्रिही रुखान हैथु असाब। तो फिर हमने उनके लिए हवा को मुसखर कर दिया, जिन्नात उनके मुसखर, शयातीन उनके मुसखर, चींटियां उनके लिए ताबे, परिंदों की बोलियां वो जानते थे, जानवरों की बोलियां वो जानते थे, सोने चांदी के जखायर उनकी आंखों के सामने थे। जिन्नात को उन्होंने काम पे लगाया हुआ था कि समंदर में घुसो और निकाल के लाओ, वो यही काम करते रहते थे। शयातीन को काम में लगाया हुआ था, पानी की कोई परेशानी नहीं थी, चाहे ऐसी जगह चले जाए जहां पानी खूब होता है, चाहे ऐसी जगह चले जाए जहां नहीं होता। मगर मेरे दोस्तों इस सब के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला से उनका ताल्लुक कैसा था, पैगंबर वक्त है। अल्लाह तबारक व तआला ने तो यहां तक फरमाया हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कि सुलेमान ये जितने बादशाह थे इसका मैं हिसाब लेने वाला नहीं हूं तुमसे, पहले ही बता दिया। हमनुन और अमसिक बगैर हिसाब, हदा अताउना, ये हमारी बख्शिश है और जो बख्शिश होती है उसका हिसाब नहीं होता। जो सैलरी होती है उसमें टाइम टेबल होता है और जो बख्शिश होती है उसमें थोड़ी हिसाब होता है। ये अलग बात है कि यहां पे हमारे पास टिप टिप जो बख्शिश है वो भी हिसाब से ही देते हैं। कम $10 हुए तो इतना टिप, $20 हुए तो इतना टिप, $30 है, भाई टिप में हिसाब थोड़ी रहता बंदे खुदा के। वो हमारा एक दोस्त है, वो कहता है कि जब कस्टमर बैठता है मेरी गाड़ी में तो मैं उसको खूब लतीफे सुनाता हूं और खूब हंसाता हूं उसको, और जब वो जाता है तो 10 के 20 दे के जाता है, 20 के 40 दे के जाता है टिप में। बख्शिश का कोई हिसाब नहीं होता। अल्लाह ने फरमाया कि हाजा आता हूं ना फमनुन अवम सिख बगैर हिसाब। हिसाब दुनिया में नहीं था, अल्लाह पाक ने दुनिया इतनी दी फिर उसके साथ में भी। तो ये चीज नहीं होती मेरे दोस्तों कि माल है तो दिल में सुकून नहीं है, माल नहीं है तो दिल में सुकून, वैसा नहीं है। इसका ताल्लुक असर अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत पैदा करने और याद को बसाने से है। अल्लाह की याद हम अपने दिल में बसा लें, कसरत से जिक्र करने वाले हों, और जिक्र के अंदर तिलावत भी है, जिक्र भी है, जिक्र में दुरूद शरीफ भी है, जिक्र में इस्तिगफार भी है, जिक्र में नमाजें भी हैं। और एक बात ध्यान में रखने की है कि जितने काम होते हैं वो सब भी जिक्र में है अगर अल्लाह की मर्जी के मुताबिक हों। नौकरी मर्जी के मुताबिक है, जिक्र है। बीवी बच्चों को पालना मर्जी के मुताबिक है, जिक्र है। शादी ब्याह मर्जी के मुताबिक है, जिक्र है। कुल्लू मुतीउन लिल्लाहि फहुवा ज़ाकिरुन, हर वो शख्स जो अल्लाह की इताअत करने वाला हो वो ज़ाकिर है, क्योंकि वो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से ही जा रहा है। बल्कि उस वक्त में उस काम को हाजिर दिमागी के साथ अच्छी तरीके पर करना वो जिक्र है। मैंने एक मरतबा हमारे शेख से सुना एक अजीब बात, उन्होंने फरमाया कि
एक आदमी उनसे पूछ रहा था कि ड्राइविंग के वक्त में जब गाड़ी आप चला रहे हो तो जिक्र करना कैसा है। फरमाया कि ड्राइविंग के वक्त में हाजिर दिमागी के साथ में ड्राइविंग करना ही जिक्र है। आप जिक्र में लगे हुए हैं, वहां धड़ हो गई, एकदम जाके एक्सीडेंट हो गया, तो वो जिक्र थोड़ी हो तो गफलत हो गई थी। वजह उसकी है कि हमारे जिस्म की जान की हिफाजत हम पर जरूरी है, क्योंकि हमारी नहीं होती, वो हमारी तरफ निस्बत है उसकी, हमारे हाथ में दी गई, हमारे कंट्रोल में तसरुफ हमको दिया गया उस पर, लेकिन हम किसी और का है उसको बहुत सेफ लेके जाने का है। जैसे इंतहाई कीमती सामान रखा हुआ हो कांच वाच का, तो आप कैसे लेके जाते गाड़ी में, उससे ज्यादा नजाकत के साथ में इसको ले जाने का है। होशियारी के साथ में ड्राइविंग करना ही ड्राइविंग के वक्त का जिक्र होता है, क्योंकि अल्लाह ने यही नहीं फरमाया उस वक्त की गफलत के साथ में करो, वो तो ध्यान के साथ में भी करने का, ध्यान के साथ ही करने का होता है। ऐसे कुल्लू मुतीन लिल्लाह, जो अल्लाह का इताअत करने वाला होता है वो जाकिर होता है। वो कैफियत आ जाए कमाने में, खर्च करने में, खाने पीने में, पहनने ओढ़ने में, रहने सहने में, उठने बैठने में, दोस्तियों दुश्मनियों में, नफरतों और मोहब्बतों में, सब चीजों में अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी से अगर हमारी मशगूलियत होगी तो ये ऐसी मशगूलियत होगी कि जैसे महबूब के पास आप बैठे हुए, महबूब ने कहा जाके आम लाओ, उस वक्त आम लाना ही उसकी महबूबियत है, आम लाना ही दोस्ती का सबूत है, आम देख उस वक्त वो चीज खरीद के लेके आना ही उसके नजदीक रहने और उसके खुश रहने का जरिया है वो। ऐसे ये तमाम मशगूलियत है जो हमारी दुनियावी एतबार से अल्लाह ताला ने हमें लगाई हुई है, अल्लाह की रजा का जरिया होता है। ये जौहर कल्ब में बने इसकी मेहनत होती है, इसके लिए सारी दौड़ धूप तगो दो वगैरह हुआ करती है। अल्लाह ताला इस तरह के इज्तिमात हमारे पास बार बार मुनाकिद कराए और इससे भरपूर फायदा उठाने की तौफीक दे, और जो असल मकसूद है इन तमाम चीजों का वो अल्लाह पाक हमें नसीब फरमा दे। और जिन्होंने सुन्नतें नहीं पढ़ी हैं पढ़ लीजिए।